तो हेलो मेरे यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे आप लोग। मेरा नाम है और आप देख रहे हैं ऑटो एक्सपी टूजुअल। तो दोस्तों आ चुका हम लोग नए वीडियो नए टॉपिक लेके। तो दोस्तों इस वीडियो की जगह मैं डालने वाला था अपने गाड़ी के बारे में वीडियो। दोस्तों वो गाड़ी का वीडियो मेरा तैयार हो चुका है, वीडियो में रखा हुआ था, लेकिन दोस्तों कमेंट सेक्शन जब मैं कमेंट सेक्शन में गया, आप लोगों ने क्या ही भसड़ मचा के रखा है उसमें कि ये फेक न्यूज़ है, R2 आ रहा है, R4 आ रहा है, पता नहीं क्या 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 क्या। तो दोस्तों हर एक डिटेल में मैं इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ कि R2 का क्या अपडेट रहा है। और R2 के अपडेट के ऊपर आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा मुझसे वीडियो का डिमांड किया है कि R2 का जो भी अपडेट है उसके बारे में बताइए, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लॉन्च होगा कि नहीं होगा, वहाँ पे ऑस्ट्रेलिया में उसका ट्रेडमार्क हुआ है तो इंडिया में कब होगा, और लॉन्च होगा तो होगा कब। तो दोस्तों ये वीडियो जो रहने वाला है R2 के ऊपर रहने वाला है, इसमें आपको मैं अपडेट उसके बारे में देने वाला हूँ, जो भी मुझे नया अपडेट आप लोग जो भी न्यूज़ के द्वारा मुझे अपडेट मिला है, और कुछ अपने पर्सनल एक्सपीरियंस में दोस्तों इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, ताकि जो भी इन्फॉर्मेशन है आपसे एक भी इन्फॉर्मेशन छूट ना जाए, ताकि आप फिर जाकर कमेंट सेक्शन में आप भसड़ मचाना शुरू ना कर दे कि क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करने वाला दोस्तों इसका जो ट्रेडमार्क है इंडिया में हुआ है कि नहीं। तो दोस्तों पहले ऑस्ट्रेलिया में हुआ था, अब हो गया इंडिया में R2 के नाम पे। तो अभी मैं आपको एक बात तो क्लियर करने वाला हूँ, कितने लोग बोल रहे हैं, मैं भी खुद बोला था कि 155 सीसी में आने वाला है ये इंजन, लेकिन 155 सीसी में अब ये इंजन नहीं आने वाला है, क्योंकि दोस्तों एक चीज़ मैंने नोटिस किया है कि जो यामाहा कंपनी है वो अपने गाड़ी का जो सीसी है इसके साथ कभी भी वो खिलवाड़ नहीं करता है, वो गाड़ी का नाम अपने गाड़ी के सीसी के ऊपर ही रखता है। तो दोस्तों एग्जाम्पल अगर लिया जाए तो एग्जाम्पल में ले लीजिए आप R1 1000 सीसी का है, तो आपका R1 हो गया, R7 है 700 सीसी का, R6 है 600 सीसी का, और जो R3 है वो 300 सीसी का है, और जो R15 है 155 सीसी का है। तो आप देख सकते हैं कि अपने गाड़ी का जो भी सीसी है उस हिसाब से दोस्तों इसने अपने गाड़ी का नाम रखा है। तो जो R2 का जो ट्रेडमार्क जो अभी ऑस्ट्रेलिया में होता है अब इंडिया में हो गया है, तो दोस्तों इससे आपको क्लियरली एकदम समझ में आ सकता है कि ये गाड़ी जो रहने वाला है वो 200 सीसी या फिर 200 सीसी के ऊपर रहने वाला है। तो आपको तो पता ही है यामाहा का जो इंजन है अगर रहता है 155 सीसी का तो पावर देता है 200 सीसी का लगभग, और अब जो आने वाला दोस्तों ये 200 सीसी के सेगमेंट में भी ये अब कदम रखने वाला है R2 के नाम से दोस्तों यामाहा। तो एक बात तो क्लियर है कि इसका जो नाम है उस हिसाब से इसका सीसी होगा। अब कितने लोग बोलेंगे कि इसके पास 200 सीसी में कोई भी इंजन नहीं है, तो मैं भी ये बात जानता था कि इसके पास 200 सीसी में कोई भी इंजन नहीं है, लेकिन एक बात है, कंपनी अगर कुछ चाहे तो वो डेवलप कर सकता है, डेवलप वो कर सकता है और करके भी दिखाया। करके कैसे दिखाया दोस्तों किसी को भी पता था कि उसका जो R&D टीम है वो R7 का इंजन डेवलप कर रहा है, किसी को नहीं पता था। जब R7 लॉन्च हुआ तब सब भौचक्के रह गए कि यामाहा के पास जो 700 सीसी में कोई भी इंजन नहीं था, जो कि R7 लॉन्च जब किया तो सब के सब भौचक्के रह गए कि ये 700 सीसी आया कहाँ से। तो दोस्तों जो यामाहा है अपने R&D टीम को हमेशा एक्टिव रखता है कुछ ना कुछ नया करने के लिए। तो दोस्तों मुझे भी यही लग रहा है कि अब ये जो गाड़ी दोस्तों 200 सीसी या फिर 200 सीसी के ऊपर आने वाला है, ये तो बात कंफर्म हो चुका है। तो दोस्तों अब जो रहने वाला है इसके अपडेट के ऊपर बताने वाला हूँ कि क्या क्या अपडेट रहने वाला है। अपसाइड डाउन इसमें फॉक आ जाएगा, आपका फुली इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आ जाएगा, ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी आ जाएगा, फुली डिजिटल कंसोल आ जाएगा, TFT डिस्प्ले मिल जाएगा, अपसाइड डाउन फॉक है ही, और इसका जो मिरर है वो काफ़ी ज़्यादा बल्कि आने वाला है, जैसे R1 में है, उसका रेंज काफ़ी वाइड रहेगा। और इसका जो भी सेटअप रहने वाला है वो इंडिकेटर से लेके टेल लाइट हेडलाइट सारा का सारा आपका टेल लाइट और हेडलाइट इंडिकेटर सारा का सारा LED सेटअप आपको मिलने वाला है। MT15 का जो इसमें लाइट है वो प्रोजेक्टर लाइट लगा दिया गया है इसमें। और दोस्तों इसका जो अपसाइड डाउन फॉक आपको तो पता ही होगा कि आने वाला है, और इसमें इनबिल्ट आपका GPS यामाहा का मिलने वाला है। ये सब तो आपको पीछे वाले वीडियो में बता चुका था कि क्या क्या नया आने वाला है। दोस्तों अब बात ये आएगा कि ये कितने सिलेंडर में आने वाला है। तो दोस्तों इसमें सिंगल ही सिलेंडर रहेगा, क्योंकि वो 200 सीसी में सिंगल सिलेंडर हो सकता है। अगर 300 सीसी के ऊपर जाता है तब दोस्तों यामाहा कभी भी डबल सिलेंडर देता है, क्योंकि दोस्तों एक सिलेंडर से एक लिमिटेड रेंज तक ही उससे पावर आउटपुट लिया जा सकता है। उससे अगर ज़्यादा आउटपुट लेने की कोशिश किया जाता है तो वो इंजन खराब हो जाता है, जिसकी वजह से दोस्तों इसमें जो 200 सीसी है वो सिंगल सिलेंडर में ही काफ़ी है। और यामाहा का आप टेक्नोलॉजी जानते ही हैं, उनको पता है अच्छे से कि कण कण में कैसे उनको पावर निकालना है। तो दोस्तों बात करते हैं इसके पावर आउटपुट और इसके प्राइसिंग सेगमेंट, और इसका रहने वाला है आपका लॉन्चिंग के ऊपर। तो पावर आउटपुट के बारे में बात किया जाए तो दोस्तों आपका 20 to 22 bhp का इसमें पावर आउटपुट मिल जाएगा।
न्यूटन मीटर का इसमें टॉर्क मिलने वाला है। तो दोस्तों बात करते हैं इसके प्राइसिंग के ऊपर। तो प्राइसिंग थोड़ा सा आपको ज़्यादा लग सकता है, क्योंकि अगर 200 सीसी में अगर ये कंपनी अपने इंजन को डेवलप कर रहा है तो R&D में बहुत ज़्यादा खर्चा हुआ होगा रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, तो वो दोस्तों आप ही से वसूला जाएगा। तो दोस्तों अगर 200 सीसी में आता है तो इसका जो प्राइस है थोड़ा ज़्यादा रह सकता है। तो दोस्तों अगर प्राइसिंग की बात की जाए तो लगभग 2,10,000 2,20,000 के रेंज में आपको ये ऑन रोड मिलने वाला है। और ये कंफर्म नहीं हो, क्योंकि प्राइसिंग में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। तो दोस्तों बात करते हैं इसके लॉन्चिंग के ऊपर। तो लॉन्चिंग काफ़ी जल्दी होने वाला है दोस्तों, कोई भी फेस्टिवल सीजन में आपका ये गाड़ी लॉन्च हो सकता है इंडिया में। और यामाहा आपको पता ही है कि अचानक से कुछ भी कर देता है, जैसे R7 लॉन्च कर दिया था अचानक से। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि आपको इससे रिलेटेड जो भी वीडियो है सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों अगर आपको किसी भी चीज़ में अगर सस्पिशन है अब भी, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में आके पूछ सकते हैं, मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, सब्सक्राइब करके साइड वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, ताकि जो भी मेरा नया अपडेट है आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और रही बात दोस्तों R2 के ऊपर, तो हर एक अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचाने की कोशिश करता हूँ। सो गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग, कीप लविंग, कीप सपोर्टिंग, स्टे ट्यून्ड, वेट फॉर माय नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद।